हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी जानकारी आपको यहाँ पर देने वाली हूँ। हमारे देश में बहुत ज़्यादा कोरोना वायरस फैला हुआ है, तो ये है गिलोय की बेल। अगर आप इसका काढ़ा बनाएंगे तो इससे काफ़ी हद तक बचा जा सकता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको शेयर करना अपने परिवार वालों के साथ में, अपने दोस्तों के साथ में। ये बहुत ही ज़्यादा असरदार बेल होती है और आप अगर यहाँ के बड़े लोगों से अगर पूछेंगे या फिर अपने गांव में या फिर कहीं बाहर आप शहर में रहते हैं तो आप पूछेंगे तो वो आपको इस बेल के बारे में ज़रूर बताएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर करना। और यहाँ पर मैंने ये पानी ले रखा है। मैं इस बेल को इसके टुकड़े टुकड़े काट लूँगी कैंची से। ये देखिए, ये हम घर में इस्तेमाल करते हैं किचन में ये कैंची, तो आप इसे इस तरह से काट लें क्योंकि इसे आप तोड़ने में थोड़ी दिक्कत होगी। और इसमें ये बहुत ही चिकना सा एक पदार्थ निकलता है जिसकी वजह से जो काढ़ा बनता है वो बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है। तो इस बेल को हमने इस तरह से धो लिया है। ये देखिए, इस बेल को हमने बड़े अच्छे से धो लिया है और इसके गंदे पानी को हम फेंक देंगे। ये काढ़ा बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभदायक है और अगर आप 60 या 70 साल से आसपास आपके घर में लोग हैं तो मैं आपसे विनती करती हूँ कि आप ये काढ़ा उनको ज़रूर पिलाएं सुबह शाम, क्योंकि ये वायरस हमारे जो एजेड लोग हैं उन पर बहुत बुरा असर कर रहा है। तो आप ये काढ़ा ज़रूर घर में बनाएं। तो यहाँ पर मैंने नमक लिया है, काली मिर्च ली है, ये देखिए, और यहाँ पर मैंने तुलसी की पत्तियाँ ली हुई हैं। ये मैंने 4 लौंग ली हुई हैं। ये मैंने नींबू के पत्ते लिए हैं, जो कि काढ़ा में जो महक आती है ना, तो वो महक उसको ये नींबू के पत्ते उसको दबा लेंगे तो बच्चे इसको पी सकते हैं। अजवाइन ली हुई है और यहाँ पर मैंने तेज पत्ता लिया है। ये दालचीनी है। तो अब हमने गैस को ऑन कर लिया है और हम यहाँ पर बड़े से बर्तन में पानी ले लेंगे। ये हमने बड़े से बर्तन में पानी लिया है क्योंकि मैं अपने पूरे घर के लिए, घर में जितने भी लोग हैं सबके लिए काढ़ा बना रही हूँ और थोड़ा थोड़ा सबको ही दूंगी। तो आप ये दिन में 2 टाइम पी सकते हैं, सुबह और शाम। 1 कप चाय की तरह आप इसको पी सकते हैं। तो मैं इस खलबट्टे में इस बेल को थोड़ा सा कुचल लूँगी जिससे कि इसका जो पदार्थ है ना, जो अंदर का, थोड़ा सा बाहर आ जाए। अगर ये बेल ऐसे ही हम डाल देंगे तो थोड़ा सा पानी में मिलने में, घोलने पर ये थोड़ा कम देर में असर करेगी। अगर हम इस तरह से इसको कुचल लेंगे तो ये अच्छे से जल्दी पानी में मिक्स हो जाएगी। तो अब यहाँ पर मैंने लौंग और काली मिर्च को भी इसी तरह से हमको खलबट्टे में पीस लेना है जिससे कि इसका फ्लेवर पूरा इसमें अच्छे से आ जाए। काली मिर्च खांसी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है और लौंग भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है, तो आप इसे ज़रूर डालें। और अजवाइन गरम होती है, जैसा कि हमें गरम चीज़ें खानी चाहिए इस टाइम, तो हम गरम चीज़ें ही इसमें डालेंगे काढ़े में। तो ये देखिए, काली मिर्च और लौंग हमने इसमें डाल दी है और ये हमने गिलोय की बेल भी इसमें डाल दी है, ये देखिए। फिर इसमें हम ये नमक भी डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं और अगर नहीं डालना चाहते हैं तो ना डालिए, क्योंकि मैंने भी इसमें गुड़ नहीं डाला है। आप चाहें, अगर बच्चे पीना चाहते हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने दालचीनी और ये नींबू के पत्ते भी इसमें डाल दिए हैं। दालचीनी और नींबू की महक इसमें अलग आएगी। और यहाँ पर तुलसी की पत्तियाँ और अजवाइन भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। ये देखिए, थोड़ी देर बाद ये पानी काफ़ी ज़्यादा खौलने लगेगा। हम इसको ढककर जितनी देर ये पानी आधा ना हो जाए तब तक हम इसको पकाएंगे, जब तक इसमें सारी ये बेल का जो पदार्थ है वो मिक्स नहीं हो जाता और सारे हमारे जो हमने चीज़ें डाली हैं उनका पूरा उसमें अच्छे से जो मिक्सचर है वो बन नहीं जाता। इसका कलर एकदम चेंज हो जाएगा। ये देखिए, खौलने पर इसका ये जो कलर है ये चेंज हो चुका है। मैंने इसको 15 मिनट तक खौलाया है और ये आधा हो गया है। इसको हमें और आधा करना है। आप देख सकते हैं बर्तन में एक लकीर सी बनी हुई है, उस लकीर से हमें और आधा करना है।
तो इसको ढक कर हम 15 मिनट और पकाएंगे। ये देखिए पकते पकते इसको आधा घंटा हो चुका है यहाँ पर, और ये देखिए आधा हो चुका है। ये देखिए लकीर से बहुत ज़्यादा नीचे पहुँच गया है। तो इस स्टेज तक हमको पकाना है, और इसका आप कलर देख सकते हैं एकदम चेंज हो गया है पानी का। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं। अब हम छलनी की मदद से इसको छान लेंगे काढ़े को। मैं यहाँ पर गिलास में निकाल रही हूँ, आप इसमें कप में निकाल सकते हैं और चाय की तरह इसको पी सकते हैं। आप के गले में जो दर्द है वो भी आपका बंद हो जाएगा, और खांसी आ रही है वो भी बंद हो जाएगी, जुकाम बुखार और ये सारी चीज़ें आपको, ये जो काढ़ा है आपको बहुत ज़्यादा बचाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। प्लीज़ इसको शेयर करना अपने दोस्तों में। मैंने अपनी नानी से ये पूछा है, तब मैंने आप सबको बताया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना।